हेलो दोस्तों, सभी को नमस्कार। हमारे नए ब्लॉग में आप सभी लोगों का स्वागत। देखिए, ये हीरो की एजेंसी है अमरोहा सिटी में। वहाँ पे हम लोग आज आए हुए हैं। देखिए, हीरो की जो एजेंसी है स्प्लेंडर की, कितने अच्छे से बनी हुई है। इसके अंदर का नज़ारा दिखाएंगे आप लोगों को। देखिए, यहाँ पे सर्विस के लिए गाड़ी आती है। ये इनसे धूल करके यहाँ पे पास में खड़ा कर दिया गया है। और यहाँ पे देखिए, गाड़ी धीरे जा रही है। ये सर्विस के लिए तैयार की जा रही है। यहाँ पे इतने अच्छे से मतलब मेंटेन किया हुआ है अंदर एजेंसी। साइड में मतलब देखिए, गाड़ी में लगा रखी। थैंक यू।